निखिल क्या कर रहा है ये केबल्स के साथ तू? अहो काय सर, फाईल सेंड करायची होतच नाही याच्यामध्ये सेंड. फोन से तेरे को इस पे सेंड करना है हा मला पीसी मध्ये घ्यायचं ते. तो केबल से नहीं हो रहा है. केबल खराब है सगळं सर. एक लेकिन क्या जरूरत है, नियर बाय शेयर इस्तेमाल करना. सर पर विंडोज में कहाँ पे है? अरे विंडोज में आ गया है नियर बाय शेयर. कोई वायर्स की जरूरत नहीं है, सिर्फ नियर बाय शेयर इंस्टॉल कर, बीटा में है अब, एंड सीधा ट्रांसफर करिए. केबल्स वगैरह पुराने जमाने की चीजें हो गई. स्पीड भी अच्छा मिलता है. इट्स वेरी गुड स्पीड. जैसे फोन टू फोन ट्रांसफर होता है वैसे ही फोन से पीसी पे ट्रांसफर हो जाएगा. सो डोंट वरी अबाउट इट. ट्राई तो कर, वेरी वेरी इजी. आप भी ट्राई कीजिए दोस्तों. नियर बाय शेयर अब विंडोज पे आ गया है, बीटा में है, बट हैसल्स जो है ना सब निकल गए हैं. अभी सीधा आप वायरलेसली ट्रांसफर कर पाओगे. एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम.